मर्सिडीज जैसे दुनिया के टॉप ब्रांड्स की कार का एक इंपॉर्टेंट पार्ट भारत की कंपनी एक बनाती है। शॉक, वेट, अब स्टोरी अभी बाकी है। ये सिर्फ मर्सिडीज ही नहीं बल्कि टोयोटा, वॉल्क्सवैगन और रोल्स रॉयस के लिए भी इंजन का एक इंपॉर्टेंट मेटल पार्ट और सप्लाई करती है। और ट्रेंडिंग डिमांड के साथ ये इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स बनाने चालू हो गई है। देसी टैलेंट ग्लोबल बन रहा है। सबसे खास बात, ये कंपनी का नाम भारत फोर्ज है और इसका स्टॉक का परफॉर्मेंस विराट कोहली की बैटिंग की तरह है। पिछले 5 साल में 160% जबरदस्त ग्रोथ। ऐसे फैक्ट पसंद आए तो शेयर करना मत भूलना और स्टॉक मार्केट के हिडन जेम्स के बारे में और लोगों को भी बताना।